नमस्कार। बहुत ही कम खर्चे में फसल काटती है यह मिनी कंबाइन। चावल या दूसरी फसलें काटने का काम हाथ से ही होता है, क्योंकि भारत में किसानों के पास जमीन बहुत ही कम है और वो बड़ी कंबाइन से फसल कटवाने का खर्च नहीं उठा सकते। इसलिए अब एक ऐसी कंबाइन आ गई है जो बहुत कम खर्च में फसल काटती है। साथ ही अब बारिश से खराब हुई फसल वाले किसानों को घबराने की जरूरत नहीं, क्योंकि अब आ गई है मिनी कंबाइन मल्टी क्रॉप हार्वेस्टर। यह कंबाइन छोटे किसानों के लिए बहुत फायदेमंद है। इस मशीन से कटाई करने से बहुत कम खर्च आता है और फसल के नुकसान भी नहीं होता। बड़ी कंबाइन से फसल का बहुत ही नुकसान होता है, लेकिन इस मशीन के इस्तेमाल करने के बहुत से फायदे हैं, जैसे यह बहुत कम जगह लेता है। साथ में इस कंबाइन से आप गिरी हुई फसल को नुकसान पहुंचाए बिना अच्छे तरीके से काट सकते हैं। यह कंबाइन कैसे काम करता है? अगर जमीन गीली भी है तो भी हल्का होने के कारण यह कंबाइन गीली जमीन पर आसानी से चलती है, जमीन में धंसती नहीं। छोटा होने के कारण हर जगह